Ladies and gentlemen, good afternoon. May I welcome my senior colleague, Shri Pramod Tiwari ji, and my colleague, Mr. Pranav Jha, and all of you to this press briefing on a very hot May afternoon. So we will split this press briefing into two parts. To begin with, I'll address a very, very important expose which has appeared in the press today. And then my colleague, Shri Pramod Tiwari, will address the question of the emerging election trends and the politics of vendetta and persecution being unleashed by the Bharatiya Janata Party. There seems to be trouble in paradise, the Ministry of Defense. A news report that has appeared today alleges that the National Anti-Corruption Bureau of Ukraine is investigating an alleged kickback of 17.55 crores for the purchase of spares for the AN-32 aircraft. As you're all aware that the AN-32 is the workhorse of the Indian Air Force and plays an extremely critical role in the entire logistics and supply chain of the Indian Air Force. The report which has appeared and some letters which are circulating in the virtual civilization on social media allege that a contract for procurement of spares was signed on the 26th of November 2014. It's important to underscore that on the 26th of November 2014, the NDA-BJP government was in office. Despite the contract not having been fulfilled, now this is an allegation which has been made by the National Anti-Corruption Bureau of Ukraine, that despite the contract not having been fulfilled, completion statements were signed between the parties. The parties meaning the Ministry of Defense / the Air Headquarters and the supplier, a company called Spets Techno Export, on the 13th of August 2015, on the 20th of October 2015, and on the 5th of April 2016. It's again important to underscore that on all these three dates, the NDA-BJP government was in office. Now, the National Anti-Corruption Bureau of the government of Ukraine alleges that as a consequence of the signing of these completion statements, when the contract remained unfulfilled, a sum of 17.55 crores was transferred to the account of a company called Global Marketing. And allegedly, the transfer was made to an account which ostensibly is in the Noor Islamic Bank in the United Arab Emirates. Now, this exposure raises some very, very vital questions. And we would like to ask the NDA-BJP government five pointed questions. First of all, is it a fact that the
National Criminal Investigation Bureau of Ukraine sought legal assistance from the Ministry of Home Affairs, / the Ministry of Defense, / the Government of India in the February of 2018. We would want the Government of India to confirm whether legal assistance has been sought by the Republic of Ukraine. Number two, is it a fact that the terms of contract have not been fulfilled and the Ministry of Defense signed a statement of completion which facilitated the transfer of this alleged illegal gratification? This is actually the nub of the entire issue. And I would like to repeat it again to underscore the fact that is it a fact that the terms of contract had not been fulfilled and yet the Ministry of Defense / Air Headquarters signed completion statements which facilitated the transfer of this alleged kickback? And as I had earlier said, that those completion statements were ostensibly signed in 2015, 2016, when the NDA government was in office. Question number three, what has been the response so far of the Ministry of Home Affairs and the Ministry of Defense to the request of the Ukrainian government? Question number four, has any internal process been initiated by the Ministry of Defense in the wake of this alleged scam coming to their attention? Have they initiated any internal process so far to get to the bottom of the entire matter? And question number five is, if this government believes in transparency, if it believes in probity, if it abides by the slogan of na khata hu na khane deta hu, then why have you been hiding these facts from the people? The moment the request came from the government of Ukraine, you should have put it out in the public space. And we do hope that, like the Rafael purchase, where the government has misused the confidentiality clause, has misused the confidentiality agreement of 2008 to hide the price at which the aircraft has been procured, they will not hide behind any alleged confidentiality clauses in order to sweep this matter under the carpet. This is an extremely serious issue, and we would like the NDA-BJP government at the highest levels to respond. Since the Honorable Defense Minister holds forth on all and sundry 24/7, we do hope she would take the time out and respond to something which pertains to her ministry also. If you do want, I would do it in Hindi. Otherwise, I'll... देखिए एक अखबार में खबर छपी है कि यूक्रेन में जो भ्रष्टाचार विरोधी संस्था है, नेशनल एंटी करप्शन ब्यूरो, उन्होंने गृह मंत्रालय को एक खत लिखा है। उस खत में उन्होंने उनसे मदद मांगी है कि भारत के रक्षा मंत्रालय और यूक्रेन की एक कंपनी स्पेस टेक्नो एक्सपोर्ट के बीच में 26 नवंबर 2014 को एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था। उस कॉन्ट्रैक्ट के तहत
यूक्रेन की जो कंपनी थी उसको भारतीय वायुसेना को, जो भारतीय वायुसेना के पास जहाज है AN-32, जो वायुसेना का वर्क हॉर्स माना जाता है, उसके स्पेयर पार्ट सप्लाई करने के लिए वो कॉन्ट्रैक्ट था। अब यूक्रेन के अनुसार जो उन्होंने खत लिखा है भारत सरकार को कि इस मामले में कथाकथित भ्रष्टाचार हुआ है, इसके बावजूद कि जो उस कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स थे वो पूरे ना होने के बावजूद कंप्लीशन स्टेटमेंट्स के ऊपर हस्ताक्षर किए गए 13 अगस्त 2015 को, 20 अक्टूबर 2015 को और 5 फरवरी 2016 को, और इन तीनों तारीखों पर केंद्र में एनडीए भाजपा की सरकार थी, और इन कंप्लीशन सर्टिफिकेट्स के ऊपर हस्ताक्षर होने के बाद कोई कंपनी है ग्लोबल मार्केटिंग, उसको 17.5 करोड़ रुपए की दुबई में कथाकथित तौर पर घूस दी गई है। ये तथ्य उस खत में है जो सोशल मीडिया के ऊपर सार्वजनिक है, जो यूक्रेन की सरकार ने भारत सरकार को लिखा है। अब इसमें कुछ बहुत अहम सवाल उत्पन्न होते हैं जो हम भाजपा सरकार से पूछना चाहते हैं शीर्ष स्तर के ऊपर, कि क्या ये बात सही है कि फरवरी 2018 में यूक्रेन की सरकार ने भारत सरकार को, गृह मंत्रालय को, रक्षा मंत्रालय को ऐसा कोई खत लिखा है मदद के लिए? क्या ये बात सही है? औपचारिक तौर पर सरकार को इसका जवाब देना चाहिए। दूसरा प्रश्न कि क्या ये बात सही है कि जो कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स थे वो पूरे ना होने के बावजूद रक्षा मंत्रालय ने उस कंपनी के साथ जो कंप्लीशन अग्रीमेंट्स हैं उनको मुकम्मल किया, जिसके तहत कथाकथित तौर पर वो 17.5 करोड़ रुपए की जो घूस है वो ग्लोबल कंसल्टेंट्स को, कोई कंपनी है ग्लोबल मार्केटिंग, उसको, उसके खाते में वो जमा हुआ। सवाल तीसरा कि जो खत यूक्रेन सरकार ने लिखा है अभी तक उसके ऊपर क्या कार्रवाई गृह मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय ने की है? चौथा प्रश्न कि खत को संज्ञान में लेने के बाद क्या रक्षा मंत्रालय ने ऐसी कोई कार्रवाई क्रियान्वित की है कि ये जो सारा मामला है इसकी सच्चाई जानने के लिए, इसकी तह तक पहुंचने के लिए कोई जांच बिठाई गई है, किसी जांच एजेंसी को इस मामले की तहकीकात करने के लिए कहा गया है, अभी तक कोई कार्रवाई की है कि नहीं? और पांचवा और आखिरी प्रश्न कि जो 4 साल तक बखान करते रहे, ना खाता हूं ना खाने देता हूं, तो उन्होंने इस मामले को सार्वजनिक क्यों नहीं किया? अगर सरकार पारदर्शिता में विश्वास रखती है, सरकार का यह मानना है कि वो पाक साफ है, तो जब
ये मामला सरकार के संज्ञान में आया था, इसको संसद के समक्ष क्यों नहीं रखा गया, जनता के समक्ष क्यों नहीं रखा गया? और हम उम्मीद करते हैं कि ये पांचों सवालों का जवाब शीर्ष स्तर पर सरकार देगी, और जो रफेल वाला मामला है उसमें किसी कॉन्फिडेंशियलिटी क्लॉज के पीछे छुपने की कोशिश नहीं की करेगी कि कभी दुनिया में ऐसा नहीं हुआ है कि कोई चीज़ खरीदी जाए और वो किस दाम पे खरीदी गई है जनता के पैसे से, सरकार जनता को ये बताने से इनकार करे कि किस दाम के ऊपर कोई चीज़ खरीदी गई है। तो जिस तरह की पारदर्शिता इन्होंने रफेल के मामले में दिखाई है, ऐसी ही पारदर्शिता इस मामले में ना दिखाते हुए जो देश की रक्षा मंत्री हैं, हम ये उम्मीद करते हैं कि ये पांचों सवालों का जवाब देंगी। नाउ मे आई टर्न द फ्लोर ओवर टू माय कॉलीग श्री प्रमोद तिवारी जी, एंड आफ्टर दैट वील टेक एनी क्वेश्चंस व्हिच मे बी देयर। नहीं, आप वहीं बैठे। बहुत बहुत धन्यवाद मनीष जी, बहुत महत्वपूर्ण रक्षा, देश की सुरक्षा से जुड़े सवाल को और भ्रष्टाचार के मुद्दे को उठाया है। मैं बहुत ही विनम्रता के साथ भारतीय जनता पार्टी के शब्दों में दोहराना चाहता हूँ, अपने शब्दों में, कि चार साल भाजपा सरकार के पूरे हुए हैं, उनकी उपलब्धियां बताई जा रही और उन उपलब्धियों पर व्यापक जनादेश आ जाया है। इस जनादेश में दो बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। भाजपा ने चार साल पर जनता की प्रतिक्रिया चाही थी, आ गई, और ये कोई एक बाई इलेक्शन नहीं है। चारों दिशाओं में, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट, देश के नक्शे में चारों दिशाओं पर ये उपचुनाव हुए हैं, चार लोकसभा के बाय इलेक्शंस और 11 विधानसभाओं के उपचुनाव, और लगभग सभी या तो भारतीय जनता पार्टी के पास थे या उनके सहयोगियों के पास थे, एक कर्नाटक को छोड़ के जहाँ चुनाव स्थगित हुआ था। मैं कहना चाहता हूँ, जनादेश आ गया, भारतीय जनता पार्टी अब तक जो संकेत मिले हैं, अभी तो बढ़त है, एक दो जगहों पे चुनाव परिणाम भी घोषित हो गए हैं। भारतीय जनता पार्टी ने जैसे नूरपुर की सीट उत्तर प्रदेश में विधानसभा की खो दी है, हार गए हैं, और कैराना लगभग निर्णायक बढ़त हासिल कर ली है भाजपा के खिलाफ कांग्रेस समर्थित गठबंधन ने। इसमें दो बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं, एक तो मार्जिन हर जगह निर्णायक, ऐसा नहीं कि चुनाव स्थगित करा के आप लोगों को हटवा के कुछ हो सकता, ऐसी संभावना भी नहीं है। और दूसरा, ज़्यादातर या लगभग सभी सिटिंग बीजेपी की थी। अगर एक लाइन में कहना हो तो मैं यही कह सकता हूँ कि ये बीजेपी के झूठ, धोखे और विश्वासघात पर आधारित भाजपा के साम्राज्य के अंत की शुरुआत। वही कह रहे थे, सेमीफाइनल है,
तो सेमीफाइनल हार गए हम। सच पूछिए तो जनता ने मन बना लिया है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ। जब भी जिस दिशा में जहां मौका मिल रहा है जो उनको हरा सकता है भाजपा को हराने के लिए जनता मतदान कर रही है। हमें खुशी है कि ज़्यादातर जगहों पे कांग्रेस समर्थित या कांग्रेस के उम्मीदवार जीते हैं। सारे दांव लगा लिए। मैं उत्तर प्रदेश की बात करूं, दो सीटें थी, सिंपैथी बहुत महत्व रखती है, सहानुभूति। दोनों जगह, एक जगह पत्नी को उतारा गया, दूसरी जगह बेटी को उतारा गया। कहीं रोक नहीं है, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि भाजपा ने दोनों जगह अपने किसी कार्यकर्ता को नहीं बल्कि परिवार से उतारा सहानुभूति लेने के लिए। और मतों पे तो ये हारे, लेकिन नैतिकता भी, जिसका संज्ञान लेना चाहिए था निर्वाचन आयोग को, वहाँ भी हारे। प्रधानमंत्री जी ने, हम उनसे आशा करते हैं कि 100, 200, 300 किलोमीटर लंबी कोई कॉरिडोर सड़क हो उसका उद्घाटन करें, कि इतना नैतिक रूप से ऊपर चले गए कि 8-9 किलोमीटर की बनी सड़क का उद्घाटन उस दिन किया जिस दिन चुनाव प्रचार बंद हो चुका था, अनंतिम दिन, अंतिम दिन चुनाव प्रचार रुका हुआ था, और वो भी रोड शो, प्रधानमंत्री 7-8 किलोमीटर लंबे मार्ग का। फिर जो मीटिंग की बागपत में लगी हुई सीमाएं कुछ किलोमीटर, लाए कौन से लोग गए उस मीटिंग में? कैराना निर्वाचन क्षेत्र से प्रधानमंत्री जी को न ये शोभा देता है, लेकिन शायद उनको लग रहा था अगर कैराना हारे तो हिंदुस्तान हारे, इसलिए उन्होंने अपने आप को इस स्तर पर ले गए। वो पर दीवार पर लिखी हुई इबारत साफ है कि जो डर था प्रधानमंत्री जी का वो सही साबित हुआ, वो कैराना भी हारे हैं और 2019 में हिंदुस्तान भी हारेंगे। एक बात मुझे जो अनुभव है, मनीष भाई का भी केंद्र का अनुभव है, किसी मुख्यमंत्री की एक जिम्मेदारी होती है कि कहीं अगर आग सुलग रही हो तो उसे शांत करता है, बुझाता है। आप सबने दिखाया, लिखा, हम लोगों ने पढ़ा कि अगर कहीं दंगा हो गया है तो उसे भूलने की बात करता है मुख्यमंत्री, पर हमारे मुख्यमंत्री जी ने अपना भाषण की शुरुआत और अंत यहीं से की कि मत भूलना कैराना के लोगों जो दंगा हुआ था, मुजफ्फरनगर में हुआ था, मेरठ में हुआ था। क्या सांप्रदायिक ध्रुवीकरण कराने के लिए, आग लगाने के लिए ये सब बोला गया था? मैं बधाई देता हूँ कैराना की जनता को और आसपास की जनता को, नूरपुर की जनता को, कि मुख्यमंत्री की इस कोशिश को उन्होंने ठुकरा दिया। यही नहीं, जिन्ना, जिनका कैराना से दूर दराज तक कोई ताल्लुक नहीं था, बहुत आदर के साथ उन्हें भी याद किया। मैं ये कहना चाहता हूं, ये चुनाव इन दो वजहों से याद रहेगा कि प्रधानमंत्री ने सारी नैतिकता तार पर रखी, चुनाव की आचार संहिता तार पर ताक पर रखकर, सारी मर्यादाओं को ताक पर रखकर, प्रधानमंत्री पद की गरिमा को गिराकर अंतिम दिन जो परोक्ष चुनाव प्रचार किया उसके बाद जनता ने ये निर्णय दिया है। और 73 जगह रिपोल हुआ था, ये भी याद रखिएगा, इलेक्शन कमीशन की मेहर, जबकि कम से कम 300 जगह प्रभावित हुई थी। अगर इन 300 जगहों पे जैसा हमारी मांग थी पुनर्मतदान होता तो शायद मार्जिन बहुत बड़ी होती, और शायद यही हार की बौखलाहट
यही पराजय की पीड़ा अब भारतीय जनता पार्टी को इस स्तर पर उतार लाई है कि वह राजनीतिक द्वेष की भावना से हमारे उन नेताओं पर जिन्होंने कर्नाटक में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, डीके शिवकुमार जी, उनके यहाँ कोर्ट में अप्लाई किया रेड करने के लिए, चिदंबरम साहब जो इस देश के आर्थिक सुधार के लिए जाने जाते हैं मनमोहन सिंह जी के साथ, लाख प्रयास कर लो भारतीय जनता पार्टी से कहना चाहता हूँ, ये वो पार्टी है जो उनसे नहीं डरी, जिनके समय आप उनसे मिल जाया करते थे, तो अब क्या डरेगी। आप चाहे जितना द्वेष की भावना से करो, दीवार पर लिखी हुई इबारत साफ है, भाजपा का जाना तय है और कांग्रेस और उनके साथियों का आना तय है। देखिए, हमने कोई आरोप नहीं लगाया है, हमने सिर्फ स्पष्टीकरण मांगा है। एक चीज सार्वजनिक हुई है और उसके बड़े गंभीर परिणाम हो सकते हैं, तो इसलिए सरकार का ये उत्तरदायित्व तो बनता है कि जो चीज़ सार्वजनिक हुई है उसके ऊपर औपचारिक तौर के ऊपर स्पष्टीकरण आना चाहिए। जो पांच सवाल हमने पूछे हैं उन पांच सवालों का जवाब आना चाहिए। ऐसा ना हो कि जिस तरह राफेल सौदे की कीमत बताने के लिए तैयार नहीं है, इस मामले को भी दबाने की कोशिश की जाए, और हम सरकार को आगाह करना चाहते हैं कि अगर ऐसी कोई कोशिश होगी तो उस कोशिश को कामयाब नहीं होने दिया जाएगा। देखिए, ये बड़ी विडंबना वाली बात है कि जब पत्रकारिता पे सवाल उठाना शुरू कर दें, पर जैसे वो चाइनीज कहते हैं दैट वी लिव इन इंटरेस्टिंग टाइम्स, तो इसलिए एक खबर छपी है जो खत है जिसके ऊपर वो आधारित है, वो सोशल मीडिया पे सार्वजनिक है, जिस अखबार में वो छपी है वो अपने कहानी से पीछे नहीं हट रहा है, तो इसके जो तथ्य हैं वो सारे तथ्य सार्वजनिक करना सरकार का उत्तरदायित्व है। सरकार ने ये कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, अगर उस कॉन्ट्रैक्ट में कोई गड़बड़ी हुई है तो उसके ऊपर स्पष्टीकरण देना सरकार की जिम्मेवारी है, और हम अपना अगला जो बयान है या जो अगली प्रतिक्रिया है या जो रुख है वो सरकार के स्पष्टीकरण के बाद, सरकार के बयान के बाद उसको तय करेंगे। देखिए, उम्मीद नहीं है, पर एक जिम्मेदार प्रतिपक्ष होने के नाते जो लोकतांत्रिक मर्यादाएं हैं उनको संज्ञान में लेते हुए ये हमारी जिम्मेवारी बनती है कि हम सरकार के ऊपर आरोप ना लगाएं, सरकार को स्पष्टीकरण देने का मौका दें, और किन बिंदुओं पर सरकार देश स्पष्टीकरण मांग रहा है
उन बिंदुओं को हमने सरकार के सामने रख दिया है। अब अगर सरकार इसके ऊपर धृतराष्ट्र बनती है या इसके ऊपर जवाब नहीं देना चाहती, ये सोचती है कि भाई दो तीन दिन में कहानी दब जाएगी जो इनका इनकी कार्यशाली रही है, तो अब वो होने वाला नहीं है। ये बेहतर रहेगा इसके ऊपर जो भी तथ्य सरकार के पास हैं उनको सार्वजनिक तौर पर मुल्क के सामने रखें। अलग टॉपिक, हाँ पहले वहां से शुरू करते, विक्रांत के बाद पहले। हाँ देखिए, मुझे शक तो था लेकिन आज कंफर्म हो गया कि मोदी जी राजनाथ जी की बात मानते नहीं, वरना अगर ये विश्राम वाली मुद्रा थी तो इतनी धूप में रोड शो क्यों करने दिया और बागपत तक जाकर वहाँ की सटी हुई सीमा से जो कुछ वो बोल के आए हैं वो क्यों बोले। तो ये विश्राम वाली बात तो नहीं थी, ये तो कोशिश थी कि जैसे भी मिले, सेम्पति हो, कुछ बूथ मशीनें। अब पहली बार मैंने सुना, हमको आपको तो लू लगती है, मशीनों को लू लग गई। और लू कहाँ लगी है? सहारनपुर के किनारे जो हिमालय के नीचे, तो राजस्थान में तो लू में ये मशीनें चली जाएंगी। सारे प्रयत्न कर लिए कि 73 पोलिंग पे रिपोल तक कराना पड़ा। तो मुझे तो लगता है कि उन्होंने नियमों के विपरीत जाके जहाँ तक जितनी कोशिश करनी पड़ी कि मुख्यमंत्री को सांप्रदायिक उन्माद फैलाना पड़ा, सब कर डाला, उसके बाद भी जनादेश के सामने वो पराजय झेलनी पड़ी उनको। मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं, यहां जो चुनाव लड़ा गया था कैराना में, कांग्रेस पार्टी, समाजवादी पार्टी, बसपा ने समर्थन दिया था आरएलडी को, तो ये हम लोग मिलजुल के लड़े थे। नूरपुर में सापा लड़ी थी, बसपा, कांग्रेस और आरएलडी का समर्थन था, तो कांग्रेस यहाँ लड़ी। फिर आप जब 15 पे गौर करेंगे, मैं पढ़ सकता हूँ, पूरी सूची है मेरे पास, जहाँ कांग्रेस लड़ी उसने बीजेपी को हराया, या कांग्रेस ने जहाँ समर्थन दिया जिसको उसने बीजेपी को हराया। तो ये तो निश्चित रूप से हम सब मिलकर उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़े थे, ये तो बिल्कुल दीवार साफ है, इसमें कोई बहुत स्पष्टीकरण देने की ज़रूरत मैं नहीं समझता। ये जीत कांग्रेस की, समाजवादी की, बसपा की और आरएलडी की जीत। देखिए, इस झूठ को मैं बहुत स्पष्ट करना चाहता हूँ, बहुत क्लियर करना चाहता हूँ। कहाँ मोदी जी अकेले हैं? हम तो बहुत इकट्ठा होकर भी 13-14 लोग कर्नाटक पहुँचे हैं, उनके साथ तो 47 पार्टीज का अलायंस है, 47 पार्टियों के साथ मिलकर मोदी जी लड़ रहे हैं गठबंधन। अब ये अलग बात है कि कुछ आज के पहले छोड़ गए हैं और कुछ आज के चुनाव परिणाम के बाद छोड़ जाएं तो अलग बात है, पर ये एक झूठ मिथ फैलाया जा रहा है जिसे मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूं कि मोदी जी अकेले। अरे मोदी जी 47 पार्टियों के साथ मिलकर चुनाव मैदान में खड़े हैं। पिछला चुनाव भी अगर आप गिन लीजिए तो कितनी पार्टियाँ मिलकर लड़ी थी। मैं तो चुनौती देता हूँ उनको कि बिना नाम कागज लिए जितने उनके सहयोगी दल हैं, मोदी जी या अमित शाह जी, उन 47 दलों का नाम अगर बिना कागज लिए पढ़ दें तो मैं
उन्हें चुनौती देता हूं कि वो मेरी चुनौती स्वीकार कर लें, कागज न लें, और 47 दल जो उनके सहयोगी उनके नाम बता दें। देखिए यूपीए तो चुनाव लड़ा था, एनडीए तो चुनाव लड़ा था, अभी जल्दबाजी क्या है, अभी तो बहुत टाइम है, इंतजार करिए, सही समय पर सही फैसला मजबूती से होगा। हम तो इसे भाजपा गठबंधन की हार मानते हैं, लेकिन भाजपा गठबंधन का मतलब क्या है आज की तारीख में वो सब जानते हैं, तो हार उसी की है जो भाजपा गठबंधन का प्रतीक है। देखिए राजनीतिक हिंसा जहाँ पर भी होती है वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है, और हमें ऐसी संस्कृति बनानी चाहिए जिससे राजनीति में हिंसा का कोई स्थान ना रहे, और जो लोकतांत्रिक परंपराएं हैं इस देश की उनको मजबूत करने के लिए हिंसा के को लेकर दलगत राजनीति से ऊपर उठकर एक आम सहमति बनाने की ज़रूरत है, जिससे कि राष्ट्र की मुख्यधारा से, लोकतांत्रिक मुख्यधारा से हिंसा को अलग किया जाए। जहाँ तक माननीय गृह मंत्री जी का सवाल है, हमें लगता है कि जो चुनाव नतीजे आ रहे हैं उससे उनको कांग्रेस का भूत हर उस आंदोलन के पीछे दिखना शुरू हो गया है जो लोगों का आंदोलन है। पिछले 4 साल में जो कृषि क्षेत्र है उस कृषि के क्षेत्र को एनडीए भाजपा सरकार ने पूरी तरह से नकारा है, और इसलिए जो कृषि का उत्पादन है, कृषि क्षेत्र में जिस तरह की समस्याएं हैं वो बढ़ी है, और उसी सब को लेकर आपने देखा कि चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे भारत के और प्रांत हो, हर जगह किसान आंदोलन उठे हैं, और राजनाथ सिंह जी को बहुत ही अनुभवी व्यक्ति हैं, कांग्रेस का भूत देखने की जगह उनकी जो नीतियां हैं और किस तरह से किसानों को उनकी सरकार ने प्रताड़ित किया है उसको अपने संज्ञान में लेने की ज़रूरत है, उस पर आत्मचिंतन करने की ज़रूरत है। वी विल मेक दैट द लास्ट क्वेश्चन एंड देन यस। हाँ अजय, हाँ ले लो ले लो ले लो, अजय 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 आप पहले अजय ले लें, फिर उसके बाद। देखिए जहाँ तक आपके पहले सवाल का ताल्लुक है, देखिए हम तो कोई जांच एजेंसी है नहीं, हम तो सरकार में नहीं है, एनडीए भाजपा की सरकार है, सारी एजेंसियाँ उनके पास हैं, 4 वर्ष तक उनका दुरुपयोग करते रहे हैं। जब वो विपक्ष मुक्त भारत की बात करते हैं तो कोई वो राजनीतिक लड़ाई की बात नहीं करते, वो संस्थाओं के दुरुपयोग की बात करते हैं। इस सरकार की जो विचारधारा है वो 3 खंभों पे खड़ी है। सबसे पहला खंभा केंद्रीय जांच ब्यूरो, दूसरा खंभा इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट, तीसरा खंभा आयकर विभाग। तो हमारी उनसे गुजारिश है कि राजनीतिक द्वेष की जगह कभी कभी उनका उपयोग राष्ट्रहित में भी कर लेना चाहिए। तो ये सरकार का उत्तरदायित्व तो बनता है कि इसकी तय तक जाकर
ये इसके तथ्य क्या हैं सारे मामले के, इसको देश के सामने रखे। और जहाँ तक सिंगल लार्जेस्ट का सवाल है, अगर आपको याद हो कर्नाटक के बाद कई जगह के ऊपर, मणिपुर में, मेघालय में, गोवा में, कांग्रेस ने अपना या कांग्रेस समर्थित जो कोएलिशन है उसने राज्यपाल से मिलके अपनी बात उनके सामने रखी थी। और इस उपचुनाव के बाद इस चीज़ के ऊपर बहुत गंभीरता से विचार करने की ज़रूरत है कि राज्यपालों को प्रिंसिपल क्या है जो फॉलो करना चाहिए। क्या प्रिंसिपल सिंगल लार्जेस्ट है के प्रिंसिपल वो कि जो जो गठबंधन स्थायी सरकार दे सकता है वो है। ये एक बहुत बुनियादी विषय उत्पन्न हुआ है और उच्चतम न्यायालय इसको अपने संज्ञान में लेगा ही, पर इसके ऊपर एक निर्णायक फैसला जरूरी है। यस yes. एक मिनट आप इंतज़ार करिए, कांग्रेस का चेहरा तो आपके सामने है, उसमें कहीं कोई विवाद है आपको क्या? कह तो रहा हूँ कांग्रेस का अस्पष्ट चेहरा सामने है, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं हमारे। और जहाँ तक सवाल है, अभी बहुत से ऐसे सवाल हैं जो जल्दबाजी में ना पूछिए, इसको थोड़ा इंतज़ार करिए, आने दिए गठबंधन। देखिए, इसका बड़ा संदेश क्या है, उस बड़े संदेश पे जाने की ज़रूरत है। और बड़ा संदेश ये है, आप जितना राजनीतिक द्वेष से काम करोगे, अगर आप अपने राजनीतिक विरोधियों को प्रताड़ित करोगे, उसका जवाब आपको जनता देगी। इसका बड़ा संदेश ये है। इफ़ वी कैन हाँ बताइए। देखिए, पिछले चार वर्ष में एक बड़ी अजीब संस्कृति इस देश में पैदा करने की कोशिश की गई है कि अगर आप भाजपा से सरकार सवाल पूछो तो आप एंटी नेशनल हो, अगर एनडीए बीजेपी सरकार से सवाल पूछो तो आप सेडिशियस हो, और अगर आप इस्टेब्लिशमेंट से सवाल पूछो तो आप देशद्रोही हो, यू आर ट्रेचरस। इस मंशा से अपने आप को मुक्त करने की ज़रूरत है। दे आर नो होली काउज इन अ डेमोक्रेसी। अ गुड डेमोक्रेसी ओनली फंक्शंस प्रॉपरली इफ देयर इज अकाउंटेबिलिटी, एंड अकाउंटेबिलिटी कम्स आउट ऑफ अक्यूट क्वेश्चनिंग। एंड सो देयरफॉर ऑल दोज पीपल हु ट्राई एंड रन दिस नैरेटिव दैट देयर आर सर्टन ऑफिसर्स who are which are sacrosanct, let me say this very clearly, that if anyone does anything which runs contrary to the basic democratic spirit of this country, it is the responsibility of each and every citizen to question it. Thank you. इस सवाल का जवाब आपको दे चुका हूं मैं कि समय आने दीजिए। अब चूंकि हमारे सीनियर ने बात ख़त्म कर दी है, एक बात कह के, जो विजयी हुए हैं कांग्रेस और कांग्रेस समर्थित, उनको हम बधाई देते हैं, और भारत की जनता जो चारों दिशाओं में जिन्होंने चुना है मतदाताओं ने एक निर्णायक परिणाम दिया है, उनके प्रति कांग्रेस पार्टी आभार व्यक्त करती है।